पुरानी मॉडल है जी। लेके आए बनवा। गोरखपुर से लेकर आए हैं बनवाने के लिए। बहुत पुरानी गाड़ी है। मिस्त्री साहब आप ही हैं? हाँ जी हम ही हैं। हाँ भैया कहाँ से आए हैं आप? ये गोरखपुर से लेकर आए हैं। अच्छा अच्छा। आप यहाँ बनवाने में नाम बहुत सुने हैं आपका। जी जी भैया बहुत अच्छी बात है। तो गाड़ी को उतरवाया जाए। उतरवा लीजिए। बाद जो है देखा जाएगा इसका कंडीशन क्या है। कितना खर्चा आ जाएगा दोनों में? अब गाड़ी खोलने पर तभी मालूम चलेगा। गाड़ियाँ उतर जाए। चलिए ठीक है, गाड़ी उतरवा के बता दीजिएगा। ठीक ठीक ठीक।